अगर कोई बंदा अगर पूरे 40 लाख को फ़र्ज करे नहीं भी उठा सकता, अगर 2 4 5 लेता है, जब अपनी कुर्बानी के लिए लेता है, जो गरीब आदमी होता है, आप उसके लिए क्या रेट देंगे? जब वही रेट होगा, जब अलग ही रेट होगा उनका? आपको पता है यूसुफ भाई, उनका 1500 ऊपर नीचे कर लेते हैं। 1500 का फ़र्क हो जाए, ज़्यादा भी फ़र्क होगा। देखिए मेरे भाई बड्डू भाई, जो बात करने खोल के बात करें, ये ना हो वीडियो में कोई और बात हो, यहाँ पे आदमी आपके और बात हो। अच्छा बड्डू भाई, आप ये सेल करने लगे हैं ना, जो मंडी के रेट हैं, आप उससे कितना जानवर सस्ता देंगे? जो लोग और मंडी पे सेल करते हैं ना, उससे आप कितना जानवर सस्ता देंगे? मैं 5000 की जानवर मेरा सस्ता होता है। 5000? हाँ। मंडी से रेट से आपको 5000 आपको जानवर सस्ता देंगे आप? देंगे। उसकी वजह? अपनी ब्रीड के जानवर है। अब डायरेक्ट हमसे रब्ता करके आओ, अगर किसी और के साथ आएंगे हमारा रेट और होगा, अपनी मेरी मर्जी का होगा। किसी और के साथ आते हैं तो कस्टमर आपको पता है फिर बेचने का होता है, फिर हमारी मर्जी का रेट होगा। अच्छा, किसी और के थ्रू आए तो वो आपकी मर्जी का रेट होगा? अगर हमसे रब्ता करें, क्या पता 500 से ज़्यादा हम डिस्काउंट उनको कर दें। सही बात है। देखिए मेरे पे ऊपर नंबर मौजूद है मेरा, आप इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप करके हैं। बड्डू भाई कहता है किसी और के थ्रू आएंगे, मेरा 5 तो 10,000 जो भी रेट होगा वो मेरी अपनी मर्ज़ी का होगा। अगर मेरे पास आप डायरेक्ट आके मिलेंगे, मैं 5,000 हो सकता है, उससे ज़्यादा मैं आपको जानवर सस्ता दे सकता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्त, मैं ना आपको एक गोट फार्म पे, एक ऐसे गोट फार्म पे पहुंचा हूं। एक आदमी ने मुझे बुलाया है, उसने कहा यार यूसुफ भाई, हमारे कोई बड़े वाले मुंदरे हमारे पास खड़े हैं, हमने पाले हुए हैं। आज मेरे दोस्त, मैं ना आपको एक स्पेशल मुंदरों की वीडियो मेरे भाई आपको दिखा रहा हूँ। और ये आदमी ना थोड़ा इसके थोड़ा पैसे ज़रूरत है ना, इसने मुंदरे सेल करने हैं। अगर आप एक ऐसी मेरे भाई आप ऐसी चीज़ का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आप लाजम कॉल करें, आप आएँ। इंशाल्लाह आपको एक बहुत मुनासिब आपको ये मुंदरे आपको ये आदमी दे देगा। आपने वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको इंशाल्लाह पूरी मालूमात का भी पता चलेगा। आपको बैक कैमरे से मुंदरे भी दिखाऊंगा, पूरी तफसीलन मैं आपको एक बात बताऊंगा। ये भाई लोग भी बताएगा आपको ये कौन सी लोकेशन दे रहा है और इसका नाम क्या है, ये कहाँ पे मुंदरे खड़े हुए हैं, इनका वजन वेट क्या होगा। इंशाल्लाह बड़ा मज़ा आएगा आपको इस वीडियो में। और देखिए मेरे भाई, आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत हैवी क्वालिटी के मुंदरे दिखा रहा हूँ। हालांकि ऐसे मुंदरे लोग ना मीडिया पे शो नहीं करते हैं, क्योंकि जिसने पाले हुए हैं तो वो कहते हैं हम अपनी मर्ज़ी के, हमने अपनी फरमाइश के रेट के हमने करना है। लेकिन ये आदमी मेरे दोस्त सस्ते मुंदरे देना चाहता है, आप इससे फ़ायदा उठाएँ। जो मेरा दोस्त लेना चाहता है, कल या परसों वाले दिन इस भाई के पास आ जाए, इंशाल्लाह पूरी मालूमात आपको मिलेगी। रेट भी बहुत मुनासिब है और दांत भी चेक करेंगे मुंह से क्या है, पूरी तफसील मैं आपको बताऊंगा। लोकेशन मेरी डेरा गादी खान है मेरे भाई, ऊपर मेरा नंबर मौजूद है। आप इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप करके आप मेरे पास आ सकते हैं। इस भाई से मैं आपको मुलाकात भी करवाऊँगा। लेकिन मेरे भाई, आप भले पेमेंट ना लेके आना, बगैर पेमेंट पर आप आ जाएँ, पेमेंट जो है ना वो अकाउंट में रहने देना। लेकिन जो मैं आपको जानवर आपको लेके दूंगा मेरे भाई, उसमें मेरा 200 रुपया इनाम होगा, क्योंकि वो मेरा हक, मेरी मेहनत भी है। क्योंकि आपको पूरी जवाबदारी भी मेरे भाई आपको दूंगा, घर तक उसकी जवाबदारी आपको भिजवाने, सारा कुछ उसमें मेरी जवाबदारी होगी। बाकी लेना देना नसीब की बात होती है। बाकी आपको इसके बाइक के मतलब आपको रेट चेक करवाते हैं, ये भाई लोग से बात करते हैं, ये क्या बात करते हैं। ये देखिए माशाल्लाह, ये पाकिस्तान के सबसे बड़े ज़बरदस्त एक मैं आपको मुंदरे आपको दिखा रहा हूँ। आप ये देखिए मेरे भाई, लाजवाब क्वालिटी वाले चीज़ें मेरे भाई आप चेक करने और चेक करनी होगी आपको, इंशाल्लाह बहुत ही मज़ा आएगा। ये देखिए माशाल्लाह, बहुत हैवी क्वालिटी वाले मेरे भाई, बहुत ही भारी वेट वाले मेरे भाई है, ज़बरदस्त लाजवाब क्वालिटी का। बड्डू भाई से मालूमात लेते हैं और क्या बताता है ये, और कैसे इसने पाले और इतना बड़े इसके पास कैसे हो गए, और क्या इसको क्या मजबूरी थी जो आज सेल करने लगा है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भैया सबसे पहले अपना तारुफ कराएं। मेरा नाम बड्डू भाई मुंदरे वाला है जी। ठीक है, मुझे पूरे पाकिस्तान वाले जानते हैं, जोर से बोलें। मुझे पूरे यूट्यूबर जानते हैं और पाकिस्तान वाले जितने भी हैं, अगर आप वीडियो देखते हैं सब मुझे पहचानते हैं माशाल्लाह। अच्छा बड्डू भाई, आप सबसे पहले मुझे ये बताएं, आपको एक कौन सी एक मजबूरी थी आप जो इतना बड़े और हैवी क्वालिटी वाले मुंदरे सेल करने लगे? हालांकि ऐसे लोग मुंदरे जो है ना कुर्बानी पे लोग सेल करते हैं, आप टाइम से पहले क्यों सेल कर रहे हैं मुंदरे? नहीं, पैसे की थोड़ी ज़रूरत है, महंगाई है, आपको पता है, अगले जानवरों को भी पालना है, तो इसलिए ऐसे वजन वेट वाले हम तो वैसे ईद के दिनों में बेचते हैं, आप इसलिए बेच रहे हैं। और ये तो हम सैंपल के तौर पे दिखा रहे हैं, और भी इसी तरह के पारे खड़े हुए माशाल्लाह से। अच्छा बड्डू भाई, इनका लाइव वेट और वजन क्या होगा? तकरीबन 220 किलो के हैं। 220 किलो के, इतना बड़ा वेट माशाल्लाह। ये देखें मुंह से क्या होंगे ये 4 दांत नए हो रहे हैं। 4 दांत अभी नहीं हो रही हैं। हाँ। बाकी ये नस्लें कौन सी हैं?
ये मुंद्रे है। मुंद्रे किस नस्ल के हैं? ये कक्का है। हाँ, सही है। ये लाखे में आ रहा है। ये लाखे में आ रहा है और ब्लैक आंखों में, और ये जो कक्का आ रहा है। माशाल्लाह देखिए मेरे भाई बड्डू भाई की मेहनत देखे, इतना इसने माशाल्लाह वेट करवाया और वज़न करवाया। इस सारी बात होती है मेरे भाई वज़न और वेट की होती है, क्योंकि बात छोटी बड़ी की नहीं होती, बात एक नस्ल की होती है। नस्ल वाले जानवर लेना चाहते हैं आप इस भाई से रब्ता करके आप पास रहें, इंशाल्लाह आपको मुनासिब मिलेंगे। बाकी और लाटें आपको दिखाता हूँ, इसका डेरा दिखाता हूँ मेरे भाई, और पूरे रेट आपको देंगे ये भाई। ये देखिए मेरे भाई, बाकी आपको चला के भी दिखा रहे हैं, इसमें कोई भी ऐब नुक्स वाला नहीं आ रहा। ये चीज़ मेरे भाई आप चेक करना। इस मुंद्रे को लेने के लिए बहुत जल्द रब्ता करें, कल या परसों वाले दिन इसके साथ रब्ता करें। क्या बड्डू भाई आप ऑफ़र देंगे, या वैसे जो रेट होता है वही देंगे? नहीं, जो रेट होता है देंगे माशाल्लाह से। ऑफरें देते रहते हैं आप दोस्तों को, तो चीज़ें माशाल्लाह से अच्छी हैं। अगर यही मुंद्रा मंडी पे होता तो, लेकिन आप इसका क्या रेट करते हैं? जब अभी यहाँ पे क्या रेट देंगे? मंडी से कितना सस्ता देंगे आप जानवर? मंडी पे होता था तकरीबन इसकी कीमत लगती 2 लाख से ऊपर, आपको पता है। फिर यहाँ पे आप कितने का देंगे? अगर ये पूरी लाट के कितना सस्ता देंगे? ये तकरीबन मंडी से काफ़ी सस्ता देंगे। अच्छा चलो ठीक है, रेट बता देना, लेकिन वो दूसरे को भी चला के दिखाएं। और ये वाला भी मेरे भाई आपको दिखा रहे हैं, आप इसकी भी मेरे भाई पहचान कीजिए। मेरे भाई नस्ल की ये बात होती है, बात छोटी बड़ी की नहीं होती। अगर गोश्त लेना है ना, गोश्त आपको पता है हर जगह से मिलता है। अगर नस्ल लेने तो आप डेरा गाजी खान में डायरेक्ट आ जाएं, क्योंकि ये यहाँ की नस्ल है, तो आपको पता है जहाँ की नस्ल हो वहाँ सस्ती मिलती है। अगर और जगह से लेंगे तो साफ बात है, अगर वो भी लोग यहाँ से लेके जाते हैं, उनकी मेहनत होती है, किराया खर्चा, साफ बात, उनकी रोज़ी भी लेनी है। अगर यहाँ से लेके जाएंगे आप रोज़ी भी मिलेगी इंशाल्लाह, आप यहाँ से लेके जाएँ। लेकिन जैसे भी मौसम बेहतर होगा और कुर्बानी नज़दीक होगी ना, लोग ना यकदम निकलने लग जाते हैं, खरीदारी करने लगे, फिर इनका रेट ऊपर चला जाता है। अभी से खरीदारी करें, अभी आपको फ़ायदा होगा। कि ये देखिए मेरे भाई बड्डू भाई के डेरे पे पहुंचे हुए हैं, और दूसरे पे ना, और साथ वो बड़े मुंद्रे उसने अलग खड़े थे, ये अलग खड़े हुए ना, और ये वाला सेटअप, और ये वाला बड्डू भाई के। और जो लाट आपको दिखा रहे हैं ना, वो पूछता है एक ऐसी लाट मैं पहले भी इस बड्डू भाई की मैं दिखा चुका हूँ, इसने मुझे दोबारा बुलाया है। दोबारा ये मुंद्रे कहाँ से आए हैं बड्डू भाई के पास? क्या इसकी अपनी ब्रीडिंग है, या ये मंडी से खरीदते हैं, ये कहाँ से लेके आते हैं? पूरी तफसीलन एक एक बात बताएंगे मेरे भाई आपको, इंशाल्लाह पूरी मालूमात आपको इस वीडियो में आपको मिलेगी। और बड्डू भाई से मालूमात लेते हैं। क्या बड्डू भाई, अच्छा मुझे ये बताएं, आप पहले भी एक इसी तरह की मुझे लाट आप दिखा चुके हैं, आप जो मुझे दोबारा जो आपने बुलाया है, और ये लाट आप कहाँ से ले गए इतना जल्दी यार? ये यूसुफ भाई जैसे पहले बताया था मैंने, ये अपनी ब्रीड है, अपनी भेड़ों की है। जिस तरह तैयार होते हैं उसी तरह हम सेल ये कर देते हैं। सही है। और भी तैयार हो खड़े होते हैं ना, वो हम फिर सेल परचेज करते हैं। सही है। हाँ जी। तो बड़े मुंद्रे होते हैं हमारे पास, छोटे होते हैं, हर नस्ल के होते हैं, सारे होते बनने वाले हैं, जो अच्छा वजन वेट करें और माशाल्लाह से 2-2 मंथ से आगे निकल जाए। सही है। हाँ। अच्छा बड्डू भाई आप मुझे ये बताएं, आप ये मुंद्रे लेके आए, आप इनकी एज भी बताएं मुझे, और इनका वजन भी बताएं, मुंह से क्या होंगे, नस्ल कौन सी है, किस किस नस्ल में इसमें शामिल किए हुए? नस्ल मिक्स है, के बिल्ले लाखे ही हैं। किसी को नपा के साथ दिखाते भी रहे मुझे। हाँ ये देखे माशाल्लाह से, जिस तरह ये देखे, अभी ये इतना वजन वेट है, अजर हूं देखभाल की देख रहे हैं। सही बात है। ये देखेंगे नस्ल की आप बात कीजिए, सारे नकोड़े वाले हैं। ये देख मुझे आप मेरे बड्डू भाई, मैं जो आपको सवाल किया उसका जवाब नहीं दिया। मैंने आपको बोला है, मैंने कहा आप मुझे वजन भी बताएं, इनका वेट भी बताएं, और मुंह से क्या है, 2 दांत हैं, खीरे हैं, क्या हिसाब है इनका? ये इनका लाइफ वजन की बात कीजिए ना तो 55 kg, तो कमो पेश ज्यादा से ज्यादा बात कीजिए ना 70 kg 65 kg। अच्छा इनका जिंदे का बात करें तो गोश्त की बात करें, जिंदे के वेट वजन की बात कर रहे हैं, लाइव वेट। अच्छा आप ये बताइए, नस्ल आपने बता दिया, और मुंह से क्या है, 2 दांत हैं, खीरियाँ, क्या मसला है इनका? ये माशाल्लाह से पक्के खीरे हैं सारे। 2 दांत भी हैं। रमजान में, जो रमजान के एंड में सारे 2 दांत। अच्छा बड्डू भाई आप ये सेल करने लगे हैं ना, जो मंडी के रेट हैं, आप उससे कितना जानवर सस्ता देंगे? जो लोग और मंडी पे सेल करते हैं ना, उससे आप कितना जानवर सस्ता देंगे? मैं 5000 की जानवर मेरा सस्ता होता है। 5000? हाँ। मंडी से रेट से आपको 5000 आपको जानवर सस्ता देंगे आप? उसकी वजह अपनी ब्रीड के जानवर है। अब डायरेक्ट हमसे रब्ता करके आओ, अगर किसी और के साथ आएंगे हमारा रेट और होगा, अपनी मेरी मर्जी का होगा। किसी और के साथ आते हैं तो कस्टमर आपको पता है फिर बेचने का होता है, फिर हमारी मर्जी का रेट होगा। अच्छा किसी और के थ्रू आए तो वो आपकी मर्जी का रेट होगा? अगर हमसे रब्ता करें, क्या पता 500 से ज़्यादा हम डिस्काउंट उनको कर दें। सही बात है। देखिए मेरे पे ऊपर नंबर मौजूद है मेरा, आप इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके
बड्डू भाई कहता है किसी और के थ्रू आएंगे मेरा 5 तो 10,000 जो भी रेट होगा वो मेरी अपनी मर्ज़ी का होगा। अगर मेरे पास आप डायरेक्ट आके मिलेंगे मैं 5,000 हो सकता है, उससे ज़्यादा मैं आपको जानवर सस्ता दे सकता हूँ। और देखो बड्डू भाई रेट भी पूछता है, क्या रेट बताता है। और देखिए मेरे भाई तादाद भी बड्डू भाई आपने नहीं बताई, तादाद कितना होगी? ये इनकी है 40 की लाट है। 40 मुंद्र की लाट है। हाँ। अगर कोई बंदा अगर पूरी 40 लाट को फर्ज कर नहीं भी उठा सकता, अगर 2 4 5 लेता है, जब अपनी कुर्बानी के लिए लेता है, जो गरीब आदमी होता है, आप उसके लिए क्या रेट देंगे? जब वही रेट होगा जब अलग ही रेट होगा उनका? आपको पता है यूसुफ भाई, उनका 1500 ऊपर नीचे कर लेते हैं। 1500 का फर्क हो जाए, ज़्यादा भी फर्क होगा। देखिए मेरे भाई बड्डू भाई जो बात करने खोल के बात करें, ये ना हो वीडियो में कोई और बात हो, यहाँ पे आदमी आपके और बात हो कि 1500 का वाकया फ़र्क होगा या ज़्यादा फ़र्क होगा? आप तो हमारी वीडियो लगाते हैं यूसुफ भाई, अभी आपने सुना है हमने ज़्यादा फ़र्क रखा हो। मेरे भाई 1500 का फ़र्क होगा, ऊपर नीचे हो जाता है। देखिए बड्डू भाई कहते हैं 1500 का फ़र्क होगा। अच्छा बड्डू भाई ये आप ये कह सकते हैं कब तक आपके पास आदमी आना चाहिए? कल आए, परसों आए, महीने के बाद? डेरे गाजी खान की सबसे बड़ी मंडी है, हाँ। क्योंकि मंडी पे मैं मौजूद होता हूँ। मशहूर तरीन मुंद्रे मेरे मेहंदी वाले आप देख लें उधर। सही बात है। अच्छा मैं जो बात की है ना, आप वो मुझे बताएं जी। तो ऑफर जो है ना, तकरीबन आज क्या वार है? मंगलवार है। हाँ। कल बुध खमीस जुमेरात तक ऑफर चलेगी। जो जुमेरात तक ये ऑफर है। अच्छा कल मतलब 2-3 दिन के अंदर आदमी आना चाहिए। जी, अच्छा आप ये मुझे बताएं, इनका रेट बताएं, कंफर्म करें। जो बड़े मुंद्रे भी क्या है उसका भी रेट दे, आप इनका भी रेट दें। इनका क्या रेट आप देंगे? मुंद्रे उनका रेट व्हाट्सएप पे देंगे। सही है ना, क्योंकि अब काफी दोस्त ये कहते हैं कि हम बड़े मुंद्रे लेने आते हैं तो हम भी रोटी रोटी करते हैं। सही बात है। तो अगर आप यहाँ पे शो कर देते हैं ना, फिर हमें परेशानी होती है, क्योंकि और जो रोटी रोटी के लिए लेना आता है ना, तो उसने रोटी रोटी करनी है। जो बड़े मुंद्रे हैं उनका रेट व्हाट्सएप पे मैं बता दूंगा। व्हाट्सएप बताएं। हाँ। अच्छा बच्चों भाई इनका रेट आप क्या दे सकते हैं? पूरी लाट का रेट बताएं। पूरी लाट का रेट एक ही होगा, कमी पेशी वाला बिल्कुल रेट नहीं होगा। बताओ। इनका 38,000 के हिसाब 38,000 के हिसाब से अच्छा रेट दे रहे हैं बच्चों भाई। अच्छा कुछ लोग कहेंगे ना यार हम आपके पास 2 दिन के बाद 4 दिन के बाद हम आपके पास आएंगे, ये टोकन बैनर लगवाते हैं, आप क्या उनके लिए रोक सकते हैं या नहीं रोक सकते? आप बिल्कुल टोकन बैनर लगा दे, आप एक दिन 2 दिन का कहें तो हम ये जानवर रोक देंगे। अच्छा उसमें कोई अदल बदल तो नहीं होगा? नहीं, ये आप देख रहे हैं, आपको भी पता है, एक एक जानवर नजर आ रहा है। ठीक है भाई, ये देखे बड्डू भाई कहता है आप वीडियो को मैच कर लेना। ये वीडियो आप दोस्तों की फरमाइश थी कि आप मुंद्रे रखते हो, कभी कजले का भी शौक करवा दिया जाए, तो माशाल्लाह इन दोस्तों के लिए ये मैंने कजले भी 1-2 डाले हैं। ये देखें कजले भी इसने डाले हुए हैं, लेकिन ये यहाँ ये कजले की बात की जाए और दूसरे शहरों में जो कजला मशहूर है ना, उधर की बात की जाए, ये कम से कम 60-65 हज़ार का देंगे। बड्डू भाई इनका वेट क्या होगा? इनका वेट है तकरीबन इनका वेट जो है ना 55 से ऊपर है। अच्छा मुंह से क्या 2 दांत खीरा है? ये देख ले माशाल्लाह से पक्का खीरा है। सारे बिल्लू भाई खड़े, बाकी 10-15 दिन निकालेंगे फिर सारे 2 दांत हो जाएंगे। बाकी ठीक है मेरे भाई, बड्डू भाई की सारी मालूमात सुन ली है, आपने भी सुन ली है, लेकिन भाई मंडियों पे आना जाता है, हमें पता होता है कि फिलहाल जानवर की क्या कीमत है। आप हमसे रब्ता करके आए सही तो हमें पता है। आप अगर कोई दूर से आता है ना, किसी को पूछता है कि इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं, अगर 10 वाली चीज़ है ना, एक मिसाल कह रहा हूँ, वो उनसे मांगेंगे 25,000, उनको पता है कि 15,000 खुद ब खुद कहेगा। अगर हम उनके साथ होंगे वो 10 वाली का 10 ही मांगेंगे। सही बात है। उनको पता है ये कारोबारी है, इनको पता है कि ये चीज़ इतने की है। मतलब है जो अगर हमारे पास आदमी आए वो मतलब 10 रुपए की चीज़ होगी वो 10 रुपए भी मांगेगा। अगर किसी लोकल आदमी से पास जाए तो फिर वो कहेगा 10 बार के 15 मांगेगा, 25 मांगेगा। 25 पता है 15 में डन होती है। अच्छा इतना फर्क हो। 10 वाली हमें 9.5 पे ले देंगे, तो उनको ऊपर 10 के बजाय हम 11 पे नहीं खरीदा। देखिए मेरे भाई आप हमसे रब्ता करके आप आएँ, क्योंकि अगर आप हमसे रब्ता करके आएंगे ना मेरे भाई, क्योंकि हम कारोबार है हमारा अल्हम्दुलिल्लाह, और क्योंकि हम ज़्यादा जानवर सेल करवाते हैं। ज़्यादा जानवर सेल करने की वजह क्या है, लेकिन उसमें 3,000 4,000 5,000 जानवर हमें सस्ता मिल जाता है। अगर अपने थ्रू आप खुद लेंगे ना मेरे भाई, उसमें 4-5 हज़ार का रेट फ़र्क होगा, क्योंकि आप रोज़ी के लिए लेके जानवर आते हैं। लेकिन 200 रुपया हम आपसे इनाम लेंगे, लेकिन उसकी जवाबदारी भी मेरी होगी। भले पेमेंट ना लेके ना, पेमेंट अकाउंट में देना, जब आप लोडिंग वगैरह करवाएं, सब कुछ क्लियर हिसाब हो जाए, रसीद बनवाएं, फिर आप मुझे अकाउंट में पैसे लगवा देना। बाकी वीडियो ख़त्म करते हैं। बाकी आप हमें देखिए इजाज़त, नेक्स्ट वीडियो में हम अपने भाइयों को दोस्तों को मिलेंगे।